वेटमैक्स एनिमल हेल्थ प्रस्तुत करता है ACR100 एक शक्तिशाली हर्बल फॉर्मुलेशन जो पोल्ट्री में होने वाली खांसी, जुकाम, कोराइजा, CRD और ब्रोंकाइटिस जैसी सांस संबंधी समस्याओं में तुरंत और प्रभावी राहत देता है। ACR100 बर्ड्स की छींक, खांसी, भारी सांस और पोस्ट वैक्सीनेशन रिएक्शन को कम करने में मदद करता है। ये ग्रोथ रेट बढ़ाता है और एंटीबायोटिक के उपयोग को कम करता है। ACR100 स्वस्थ पक्षियों के लिए एक भरोसेमंद समाधान। ऑर्डर और जानकारी के लिए संपर्क करें 916354580964। ACR100 वेटमैक्स एनिमल हेल्थ का विश्वसनीय प्रोडक्ट www.vetmax.in।